हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बढ़ के चैनल। मैं हूं आपका दोस्त वसीम अहमद। जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम लॉकडाउन की वजह से ओपन जो बर्ड हैं उनके लिए सीड फीडर बना रहे हैं। उसके लिए क्या चीज़ें हमें रिक्वायर्ड हैं, ये 2 हाफ लीटर वाली बोतल हैं, एक ये स्टिक, एक छुरी, एक कैंची और एक मार्कर। इसकी मदद से हम वाइल्ड में जो चिड़ियाँ, कबूतर और छोटे बर्ड जो उड़ रहे हैं उनके लिए हम सीड फीडर बना रहे हैं और इसको वाइल्ड में हम लटका देंगे, अपने कॉलोनी के बाहर लटका देंगे और दिखाएंगे कि किस तरह चिड़ियाँ वगैरह इनको दाना खाती हैं। हमारे साथ रहिएगा। सबसे पहले पेपर को यहाँ से काट लेंगे। काटने के बाद यहाँ से ये बोतल को यहाँ से काट लेंगे हम। उसके बाद 2 सुराख कर लेने हैं कैंची की मदद से या छुरियों से और बीच में इसके ऐसे स्टिक फंसा देनी है अपनी। उसके बाद मार्कर की मदद से यहाँ पे निशान लगा देंगे, इस तरह भी और इस तरह भी, और फिर इसके ऊपर ऐसे बोतल लगा देंगे और इसको यहाँ से तार से बांध देंगे, इस तरफ से भी इस तरफ से भी। अभी हम इस पे निशान लगाते हैं, फिर दिखाते हैं आपको निशान लगाने के बाद। कैमरा फोकस कर पाए तो देखें, निशान ये लगा छोड़े हैं इधर भी और इस तरफ भी निशान लगा दिए हैं। अब सीजर की मदद से इसको काटते हैं। काटने के बाद दिखाते हैं कि ये सुराख किस तरह जो हो जाएंगे और फिर किस तरह के बोतल से फंसा के इसको बांधेंगे, हम वो बताते हैं भी आपको। साथ रहिएगा। ये बोतल हमने काट दी है। काटने के बाद इसको ऊपर से इस तरह फंसाएंगे, इसमें सीड भर के यूँ फंसा देंगे और ऊपर से इसको इस तरह से ऐसे हैंग कर देंगे और स्पैरो और जो भी दूसरे बर्ड हैं वो यहाँ से दाना खाते रहेंगे। अभी इस बोतल में सीड भर के लाते हैं और फिर इसको हैंग करके दिखाते हैं कि आप इसको किस तरह हैंग कर सकते हैं। यहाँ पर स्पैरो बैठ के आराम से दाना खा लेगी और यहाँ पे भी स्पैरो बैठ के आराम से दाना यहाँ से खा लेगी। 2 तरफ फोल्ड कर दिए हैं। अभी इसमें सीड भरते हैं और दिखाते हैं आपको। ये सीड की बोतल में भर लाया हूँ। अभी इसको इसके अंदर लगाना दिखाएंगे आपको कि इसको कैसे लगाना है और फिर कैसे बंद करना है आपने। इसको साथ रहिएगा। इसको ऐसे इसके ऊपर उल्टा रख देना है, ऊपर रखने के बाद थोड़ा सा दबा देना है और इसको यूँ प्रेस कर देना है। प्रेस करने के बाद जो तार लगाई थी हमने, इसको यहाँ से हम बैंड दे देंगे। और इसको हम यहाँ से किसी भी जगह पे ओपन हैंग कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, स्पैरो यहाँ से आराम से दाना खाती रहेंगी और दाना नीचे आता रहेगा। अब इसको हैंग करते हैं, दिखाते हैं आपको, साथ रहिएगा। उसके बाद आप इसको यहाँ पे आप आराम से हैंग कर सकते हैं।
अब बर्ड यहाँ पे बैठ के दाना पानी खाएंगे, आराम से दाना खाएंगे और आपको दुआएं देंगे। सब भाई से रिक्वेस्ट है कि इस लॉग सीज़न में इसके बारे में सोचें और इस पर अपलोड करें।